हे गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आपको थंबनेल देखने के बाद में पता चल गया होगा कि जो Realme Buds Wireless 2 है उसको अपडेट करने के बाद में भी जो इसका बग है वो फिक्स नहीं हो रहा है। अब गाइस, ये सारे प्रोडक्ट में ऐसी प्रॉब्लम नहीं है कि अपडेट करने के बाद में भी उसका जो बग है वो फिक्स नहीं हो रहा है, जो वॉइस में डिले हो रहा है वो बग फिक्स नहीं हो रहा है। मेरे पास सेम ब्लूटूथ है, आप देख सकते हैं। मैंने इसको अपडेट किया है, अपडेट करने के बाद में जो इसका बग था वो बिल्कुल फिक्स हो चुका है। अब जो साउंड आ रहा है वो बिल्कुल क्लियर टाइम पर मुझे देखने के लिए मिल रहा है, जो कि गेमिंग एक्सपीरियंस है वो भी बिल्कुल बढ़िया मुझे देखने को मिल रहा है। ओवरऑल जो मेरा ब्लूटूथ है वो बिल्कुल फिक्स हो चुका है। लेकिन गाइस, मुझे कमेंट मिल रहे हैं कि भाई हमने अपडेट कर लिया है फिर भी जो ब्लूटूथ है वो सही से वर्क नहीं कर रहा है, मतलब कि जो वॉइस में डिले आ रहा है, जो ऑडियो में डिले आ रहा है वो हमको अभी भी देखने के लिए मिल रहा है। तो गाइस, इस केस में हमको क्या करना है? तो गाइस, हो सकता है कि Realme Buds में वापस से एक अपडेट मिले जिसके अंदर जो इसका बग है वो फिक्स हो जाए। अब गाइस, ये हम कह नहीं सकते कि कब वो बग होगा जो फिक्स होगा या कब वो अपडेट होगा जो हमको देखने के लिए मिलेगा। मुझे पता है कि काफ़ी बंदों ने अपडेट किया है फिर भी उसके बाद में भी उसका जो बग है वो फिक्स नहीं हुआ है, साउंड में डिले है जो फिक्स नहीं हुआ है। तो गाइस, इस केस में आप अब क्या कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। आपने जहां से भी इस ब्लूटूथ को खरीदा होगा, मेरे हिसाब से आपने फ्लिपकार्ट से ही खरीदा होगा क्योंकि जो फर्स्ट सेल था वो फ्लिपकार्ट से ही था। तो गाइस, आप इस प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं। आपको रिटर्न का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है और इसमें आपको रिप्लेसमेंट का भी ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। अगर आप इसमें मतलब कि सेटिस्फाई नहीं है इस प्रोडक्ट से, अपडेट होने के बाद में भी कुछ दिक्कत आ रही है, तो गाइस आप इसको रिप्लेसमेंट करवा लीजिए। रिप्लेस करने के बाद में जो आपका प्रोडक्ट है वो डिलीवरी बॉय आएगा वापस लेने के लिए, आपसे वो प्रोडक्ट ले जाएगा और आपको दूसरा ब्लूटूथ दे के जाएगा। जो सेम ब्लूटूथ है Realme Buds Wireless वो चेंज करके देके चला जाएगा। हो सकता है कि उसमें आपको जो अपडेट मिले उसमें वो बग है वो फिक्स हो जाए, आपको बढ़िया साउंड क्वालिटी उसमें देखने के लिए मिले। तो गाइस, यही हो सकता है, इसके अलावा दूसरा चांस नहीं है कि इसमें हम क्या चेंजेस कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी चांस ही नहीं है कि हम इसके बग को फिक्स कर सकते हैं। अपडेट था, हमको मिल गया, हमने अपडेट कर लिया, फिर भी जो मतलब कि जो प्रॉब्लम है वो फिक्स नहीं हो रही है। तो गाइस, इसके सिवा हमारे पास में कोई और दूसरा रास्ता नहीं है कि हम इसको रिप्लेसमेंट करवा लें। अगर आपको रिप्लेसमेंट नहीं करवाना है, आपको पूरा पैसा वापस चाहिए, तो गाइस आप कस्टमर केयर, फ्लिपकार्ट की कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं। वहां पर अगर हो सकता है तो आपका जो रिफंड है वो भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मेरे जो ब्लूटूथ में है ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे ही मैंने इसको अपडेट किया बिल्कुल फिक्स हो चुका है, बिल्कुल अच्छी तरीके से अभी वर्क कर रहा है। तो गाइस, आपके पास में अब दो तरीके हैं। अगर आप इसका पैसा वापस चाहते हैं तो गाइस फ्लिपकार्ट कस्टमर केयर में कॉल करके आप अपना पैसा वापस ले सकते हैं। अगर आपको यही ब्लूटूथ चाहिए तो गाइस आप इसको रिप्लेसमेंट करवा लीजिए ताकि आपको दूसरा प्रोडक्ट वापस देखने के लिए मिल जाए, और उसके बाद में जो उसमें अपडेट आएगा वो आप अपडेट कर लीजिए। हो सकता है कि आपका जो बड्स है जो बिल्कुल अच्छी तरीके से वर्क करने लग जाए, बिल्कुल सही हो जाए। तो गाइस, ये थी एक छोटी सी वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल की घंटी प्रेस करना ताकि ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।